तो चलिए आज हम बात करते हैं आपसे एक ऐसे होम्योपैथी मेडिसिन के बारे में जिसका कि लक्षण है अचानक से आए तेज बुखार, देखते देखते लक्षण बढ़ता जाए, सिर दर्द रहे और सिर दर्द के साथ तेज छींकें, सर्दी जुकाम, साथ ही तेज प्यास, आपकी गला सूखे, मन छटपटी रहे, बेचैनी लगे, नाड़ी बहुत तेज हो जाए, शरीर पर जरा भी पसीना ना रहे, त्वचा सूखी सी लगे इत्यादि लक्षण अगर आपको है तो आप होम्योपैथी की एकोनाइट नेपेलेस मेडिसिन अपने घर पर रखें और उसके कुछ खुराक दिन में 3 बार लेते रहें।